respected dignitaries on the dais and all learned audience from various cooperative banks and credit societies from all over India. Today, we have great pleasure to have a discussion on various topics which are very much related to cooperative banking sector. So today our first discussion was related to technological innovations and adoptions of technology by cooperative banks and credit societies. Our all distinguished panel members have discussed several issues and come to conclusion that there is no alternatives to the cooperative sector. Without cooperative sectors, at least all the rural sectors will not function properly. If cooperative are not there in rural areas, then rural areas will be helpless. Though there is a huge alternative banking sector available in form of private sector, commercial other banking sectors including nationalized banks, but cooperative sector is inevitable. Because if you see in rural areas, if there is no cooperative societies, then the farmers are at very much distress or they are facing lots of problems. But looking the system of modern banking and the competitors, private banks and other which technology they are adopting, so cooperative sector cannot lag behind in adoption of technology. So we all panel members discuss that how the technology can be implemented in cooperative sectors. So before starting to ask some questions and to invite my panel members, actually we have discussed one thing, that the cooperative sectors has a separate customer target group in rural area as well as in urban areas. Though we are at par with services and regulatory reforms and regulatory things with other commercial banks, but our nature, work, contributions and functions are different than commercial banks. So comparison of commercial banks with cooperative banks is not possible. But cooperative banks are ahead in all areas as far as rural banking is concerned, helping to the poor people and middle class is concerned. Say it, they may be urban cooperative banks, they may be district cooperative banks, they may be credit societies, they may be state cooperative banks. Their target group and their services are actually very much needed for the farmers, downtrodden people, poor people, middle class, middle businessmen, and they are providing their services to these peoples in best manner. There are a lot of challenges, so we are discussing here, so what are the challenges of cooperative banks. So as far as technology is concerned, so the technology adoption is a major challenge, but which the challenges can be easily overcome if we are having four or five things. So I will ask one of the panel member, Sheth Nayak sahab, actually can he throw light on the major challenges for adoption of technology in cooperative banking system. So I will request Sheth Nayak sahab to introduce himself and enlighten to the audience about what are the major challenges for adoption of technology in cooperative banking sector. Please. I am H.P. Nayak, CEO Sabarkantha District Central Cooperative Bank Limited, Himmatnagar. Yes, sir, rightly said, the major challenge is from the people itself, people within the bank, the acceptance from the top management as well as staff itself, the readiness. Basically, it involves a lot of questions. In main reason for it, it is a data security. People afraid
for going for aggressively in CBS platform or other related technologies. So security point of view, top management as well as board of directors and staff are afraid to for going aggressively. Second thing is how to cope with the challenges, new challenges, because day in, day out, new challenges are coming. So this is the biggest things. Second is customer's acceptance, customer knowledge, staff literacy, and we are dealing, cooperatives are dealing with the mass people. So we are mass banker basically. And we are bankers to the small, pretty small class, medium, middle class, and poor, poor. We are bankers to the poor people basically. So unke saath kaise deal karna hai? Unko naye naye technological product mein kaise avoid karna hai? That is also a big challenge. Thank you, sir. So as you rightly said, that cooperatives can introduce this technology provided there is a willingness of top management. Because we believe that the development and growth of cooperative sector depends on leadership. How the leadership is that? Leadership can provide lead and guidance to the sectors. And second thing, as he rightly told, that readiness of staff members. And third thing, he talk about awareness of customers. So in cooperative sectors, actually, we know that customers are aware about the banks and their facilities, but technology use, how to use this technology, that should be the responsibility of concerned banks or society to make awareness, and they can call the customer meet and provide this awareness and knowledge about using of the technology. So here actually we are having Lalit Gandhi ji. He's a national president from National Cooperative Credit Union Federation. So here actually I want to ask him, Lalit Gandhi ji, actually this technology can be adopted by the cooperative sectors. What is the role of national level federations or national level organizations to integrate this facility for all cooperative sectors in entire state as well as entire country? Aaj ke is National Cooperative Summit ke ayojak jinhe hum aaj ke is pure show ke hero keh sakte hai, hamare mitra Ghanshyam bhai Amin, NACCFED और हमारे बाकी सारे साथी आयोजक, गुजरात फेडरेशन, गुजरात संघ और सारे हमारे टेक्नोलॉजी पार्टनर्स जिन्होंने आज के इस समिट को सफल बनाया इकोनॉमिक टाइम्स के इस इवेंट के माध्यम से. फर्स्ट सब्जेक्ट जो हमने लिया है इनोवेशन एंड टेक्नोलॉजी का. आज का पूरा एरा टेक्नोलॉजी का है और एक टेक्नोलॉजी के बिना हमारा कोऑपरेटिव मूवमेंट भी आगे नहीं जा सकता है. वैसे तो कोऑपरेटिव मूवमेंट हमारा अगर हम कंपेयर करते हैं कॉरपोरेट बैंकिंग, प्राइवेट बैंकिंग और मल्टीनेशनल बैंकिंग, हम कंजर्वेटिव वे में जाते हैं, लेकिन हम जब तक सारी टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट नहीं करेंगे हम सर्वाइव नहीं हो पाएंगे. तो धीरे धीरे हम सारे उसके अंदर जा रहे हैं. एटीएम था पहले तो हम थोड़े से रिजिड थे, हमारा कस्टमर बेस रिटेन करने के लिए हमने एटीएम भी अडॉप्ट किए. अब सारे आगे कोर बैंकिंग है, तो इन सारे टेक्नोलॉजी में जब हम जा रहे हैं तो एक बड़ा कंस्ट्रेंट आ रहा है कॉस्ट का. तो जैसे जुनारे जी ने कहा कि नेशनल लेवल के ऑर्गेनाइजेशन क्या कर सकते हैं, फिर NABARD हो, NACCFED हो, या मैं तो आगे जाके कहूँगा NABARD इसमें बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकता है. NABARD में हमारा एग्रीकल्चर भी आएगा, UCB भी वो कवर कर सकते हैं, इवन प्राइमरी सोसाइटीज करते हैं तो प्राइमरी क्रेडिट सोसाइटी भी आप कवर कर सकते हैं. तो इन सारे टेक्नोलॉजी को अगर हम शेयर बेस पे कंसोर्टियम करके जाएंगे तो उसमें सबसे बड़ा आता है क्रेडिबिलिटी एंड परमिशंस. तो NABARD के लिए दोनों चीज़ें ईजी है वो करना, और हमारे लिए दूसरा बड़ा कंसर्न है कॉस्ट का. तो हम NABARD से कोई डायरेक्ट फंडिंग नहीं चाहते, बट वो हरी सारी सर्विसेज अगर सब्सिडाइज रेट में ये सर्विसेज प्रोवाइड करे तो छोटे से छोटा कोऑपरेटिव बैंक हो या छोटे से छोटा क्रेडिट सोसाइटी हो, ये टेक्नोलॉजी में हम आगे जा सकते हैं. टेक्नोलॉजी जितना इंपॉर्टेंट है जितना हमारे कोऑपरेटिव के लिए हमारा कस्टमर बेस का पर्सनल इंट्रैक्शन, जो पर्सनल अटैचमेंट है, वो हमारा सबसे बड़ा स्ट्रेंथ है. वो धीरे धीरे हम लूज कर रहे हैं. आज भी हम टेक्नोलॉजी पे बात करें तो माइक्रो एटीएम तक आ गए, लेकिन जमाना उससे भी तेजी से आगे बढ़ रहा है. हमें उससे आगे जाके देखना पड़ा होगा एप्लीकेशन बेस्ड बैंकिंग, क्योंकि हमारा जो नया कस्टमर है यंग जनरेशन, वो जब तक हमारे इस मूवमेंट में नहीं जुड़ेगा तब तक हमारा लॉन्ग टर्म सर्वाइवल बहुत डिफिकल्ट है.
क्योंकि जब हम यंग थे या कॉलेज पढ़ते थे तो बैंकिंग सारा हमारे पिताजी या घर के बड़े लोग देखते थे, तब बच्चों का उतना रोल नहीं होता था बैंकिंग में। आज हर छोटा बच्चा खुद बैंकिंग करता है अपने मोबाइल के माध्यम से, फिर उसको ऑनलाइन शॉपिंग करना हो, किसी को पैसा ट्रांसफर करना हो, तो पेमेंट बैंक का जो नया कंसेप्ट आया आपने देखा होगा पेटीएम, इतने रैपिडली आगे बढ़ रहा है, तो हर बच्चा उसके अकाउंट पर 10-20-50 हज़ार रुपया पड़ा रहा है बहुत लो इंटरेस्ट पे। इन पेमेंट बैंकों को ये ह्यूज अमाउंट मिल रहा है लो कॉस्ट पे, जो आइडियली अदरवाइज हमारे पास आ सकता है अगर हम वो टेक्नोलॉजी के साथ अडॉप्ट करें। एटीएम से आगे जाके हमें एप्लीकेशन बेस्ड टेक्नोलॉजी कोऑपरेटिव मूवमेंट को अडॉप्ट करना पड़ेगा, फिर वो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक हो, रूरल बैंक हो या क्रेडिट सोसाइटी हो। तो क्रेडिट सोसाइटी जिसको मैं रिप्रेजेंट करता हूँ ब्रॉडली जिस सेगमेंट को, एक बड़ा हमारा कस्टमर बेस है, जो लार्जेस्ट मेंबरशिप इंडिया में अगर किसी की है आफ्टर पैक्स वो क्रेडिट सोसाइटीज के पास है। तो बैंक और क्रेडिट सोसाइटी मिल के, हम सारे सेगमेंट मिल के काम करेंगे तो ही आगे जा पाएंगे। अब इस कॉम्पिटिशन के अलावा मैं अकेला ही आगे जाऊंगा ऐसा अगर हम कोई सोचेंगे तो नहीं जा सकते हैं। तो इसमें सबसे बड़ा आता है हमारा डाटा सिक्योरिटी, ये टेक्नोलॉजी। जब आप खुद भारत के पहले फॉरेंसिक यूनिवर्सिटी गुजरात स्टेट फॉरेंसिक यूनिवर्सिटी से आप है, तो इस सिक्योरिटी का लेवल अगर आप कंफर्ट हम सबको दे सकते हैं तो नाबार्ड जैसे ऑर्गेनाइजेशन, फिर हमारे नैपकब हो या नैकपेड हो या हमारे सारे अपेक्स ऑर्गेनाइजेशन मिल के इसका एक कंसोर्टियम बना के सारे इसको दे सकते हैं। लेकिन हमें टेक्नोलॉजी और हमारा पर्सनल टच, ये दोनों का कॉम्बिनेशन बनाना होगा। क्योंकि आज हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करते हैं, रोबोटिक्स की बात करते हैं, लेकिन अभी हमने देखा होगा टीवी पे बड़ौदा में फ्लड आया है या पूरे भारत में फ्लड है, तो वहाँ पेशेंट को हमें खाट पे बिठा के उसको निकालना पड़ता है, वहाँ कोई टेक्नोलॉजी काम नहीं आ रही है, वहाँ हमारा जुगाड़ टेक्नोलॉजी चल रही है कैसे लोगों को उसमें बचाना है। तो ये हम वहाँ कोऑपरेटिव मूवमेंट है, जहाँ ये हमारे कॉरपोरेट बैंक काम नहीं कर सकते, बड़े मल्टीनेशनल बैंक काम कर नहीं सकते, वहाँ कोऑपरेटिव मूवमेंट काम करता है। जहाँ कोई नहीं होता है वहाँ कोऑपरेटिव मूवमेंट है, ये हमारी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है। इसे एम्फोसाइज करके हमारा टेक्नोलॉजी का उससे कॉम्बिनेशन लेके आगे जाना होगा अंदर, अदरवाइज हमारा ये नया जो कस्टमर है यंग जनरेशन वो हमारे हाथ से अभी भी हमारे पास नहीं है, ये नहीं आ रहा है। उसका पिताजी हमारे पास है लेकिन बेटे के बैंकिंग किसी और बैंक के साथ है या वो ऑनलाइन एप्लीकेशन जिसका मिल रहा है उसके कर रहे हैं। तो हमें ये टेक्नोलॉजी लेना जरूरी है और इसकी कॉस्ट अफोर्डिंग हो, इसलिए नाबार्ड जैसे ऑर्गेनाइजेशन इसमें की रोल प्ले करना चाहिए ऐसा मुझे लगता है। थैंक यू सर। अभी हमें सर ने बताया है कि कोऑपरेटिव सेक्टर्स को टेक्नोलॉजी अडॉप्शन करनी चाहिए, परंतु जो हमारी रिक्वायरमेंट के अनुसार, जो हमारी सहकारी मूवमेंट में जो लोगों के रिक्वायरमेंट है उसी के अनुसार हमारी टेक्नोलॉजी अवेलेबल हो और अवेलेबल करने की कोशिश करें। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि सभी कोऑपरेटिव सेक्टर्स को मिलकर, इसमें उन्होंने एक शब्द बहुत अच्छा यूज़ किया है कि कोऑपरेशन अमंग कोऑपरेटिव्स, कि वे कोऑपरेशन एक आपस में सभी सहकारी संस्था एक साथ मिलकर एक दूसरे को हेल्प करें, ताकि हम लोग अपना रिसोर्सेस शेयर कर सके। सिंगल सोसाइटी के लिए, सिंगल बैंक के लिए अपने पूरे रिसोर्सेस प्राप्त करना मुश्किल होता हो, परंतु अगर हम सभी सोसाइटी मिलकर या सभी बैंक्स मिलकर स्टेट वाइज भी अगर वो शेयर करे तो उसका बेनिफिट होगा। जो गुजरात में अच्छा मॉडल चल रहा है कि जो डिस्ट्रिक्ट कोऑपरेटिव बैंक, सभी डिस्ट्रिक्ट कोऑपरेटिव बैंक को स्टेट कोऑपरेटिव बैंक मदद करती है, इसमें नाबार्ड का क्या रोल हो सकता है? वी कैन नॉट डिमांड सब्सिडी कि भाई नाबार्ड हमको सब्सिडी दे, बट एटलीस्ट हमारी चर्चा हुई कि नाबार्ड किस तरह से हमें मदद कर सकता है कि जो सभी को एक प्लेटफॉर्म पर लाकर टेक्नोलॉजी सस्ते दर पर सभी सोसाइटीज को और कोऑपरेटिव बैंकों को और क्रेडिट सोसाइटी को उपलब्ध करा सके, ताकि सभी को, क्योंकि हर एक बैंक की कैपेसिटी नहीं हो सकती है कि ऑल टाइप्स ऑफ टेक्नोलॉजी दे कैन अडॉप्ट इजिली, बिकॉज दे डू नॉट हैव दैट फंड्स टू यूटिलाइज दीज सर्विसेज। सो हियर एक्चुअली हाउ नाबार्ड कैन हेल्प अस टू प्रोवाइड चीपर सर्विसेज फ्रॉम बेस्ट वेंडर्स और बेस्ट टेक्नोलॉजी प्रोवाइडर्स। सो आई विल रिक्वेस्ट नागेश्वर राव जी, जनरल मैनेजर नाबार्ड, टू थ्रो लाइट्स ऑन दिस एस्पेक्ट्स, हाउ नाबार्ड कैन हेल्प द कोऑपरेटिव सेक्टर एज ए होल। थैंक यू जनरल साहब। First of all, I would like to thank ETBFSI National Cooperative Summit, and also मुझे बहुत खुशी हो रहा है कि इतने सारे cooperative banks का लोग एक state का आगे आके information technology को आगे लेना चाहते हैं। आप सब लोगों के लिए मैं बधाई देना चाहता हूँ for this bold step।
अब एक मुद्दा हमारा यह है कि हम सब कोऑपरेटिव बैंक्स को आगे जाना है और सबको मिलके आगे ले जाना है और यही मंत्र है हम ये कंपटीशन को बीट करने के लिए और कोई दूसरा मंत्र नहीं है कोऑपरेशन अमंग द कोऑपरेटिव्स दिस इज द थिंग एंड नाउ आगे जाने का एक ही रास्ता बचा है सारे बैंकों के लिए फाइनेंशियल सेक्टर के लिए दैट इज इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इफ कोई सोचता है कि मैं मैनुअल रहूंगा ये संभव है ये असंभव है सो जितना जल्दी हो सके उतना आईटी रास्ते पे जाना पड़ेगा दैट इज नंबर वन नंबर टू हमारे सारे के सारे ऑपरेशंस जो है आईटी बेस्ड होना चाहिए इंटीग्रेटेड होना चाहिए हमारे सारे बैंकों के बीच में एक काइंड ऑफ एन एग्रीमेंट होना चाहिए कि कोऑपरेशन इज फॉर कोऑपरेटिव्स एंड फॉर द पीपल एक्चुअली आप देखेंगे तो 50 इयर्स पहले आम जनता के लिए ओनली कोऑपरेटिव्स वाज द सॉल्यूशन और कोई नहीं था एंड दैट दोज वर द गोल्डन डेज फॉर कोऑपरेटिव्स एंड वी यूज टू प्रोवाइड इफ एनीबडी वांट्स एनी इंस्टीट्यूशनल लोन इट इज ओनली कोऑपरेटिव एंड नाउ आवर शेयर हैज कम डाउन टू 11% नाउ कॉम्पिटिशन इज इंक्रीजिंग हमारा ये रिक्वेस्ट यह है कि वी हैव टू गेट बैक द पास्ट ग्लोरी इन नेक्स्ट वन ईयर आर यू रेडी सर ओके Abhi, I'll put 2-3 things how we can go about. First thing is, we have to have something like, we are the best people to serve our people and we know the best about the people in the rural areas and the remote areas. Sahi hai ki nahi? And humko customer-centric product dena hai, to kaun de sakta hai? Who is the best organization? Aap bataiye. जो कस्टमर को अच्छी तरह जानता है कौन जानता है कमर्शियल बैंक नहीं जानता है आरआरबी नहीं जानता है पेमेंट बैंक नहीं जानता है और स्मॉल फाइनेंस बैंक भी नहीं जानता है कोई जानता है तो कोऑपरेटिव बैंक ही जानता है कि नहीं ये हमारा बिगेस्ट एडवांटेज है तो इसको हम कैश कर सकते हैं क्या तो इसके बेसिस पे आई वांट टू पुट 2-3 पॉइंट्स फर्स्ट इज वी वांट टू कन्वर्ट द कॉस्ट सेंटर इनटू प्रॉफिट सेंटर टेक्नोलॉजी इज नॉट कॉस्ट टेक्नोलॉजी इज बिजनेस टेक्नोलॉजी इज प्रॉफिट टेक्नोलॉजी इज मनी एंड इफ यू आर बिलीविंग दैट NABARD इज देयर बिहाइंड यू टू सपोर्ट यू फॉर कस्टमर टच पॉइंट्स फाइनेंशियल लिटरेसी इवन फॉर यूर कनेक्टिविटी इश्यूज and also for training the bankers and giving a strategy for you and one more thing hamara gandhi sahab ne ek request kiya tha can NABARD come forward to bring all the cooperatives together and to create one organization which can support you yes we can provide an organization if you are all willing that organization will be technologically strong and provide the technological support to all the chota mota all small se lekar big cooperatives ko sabko de sakte hain and also we can have a strong IT manpower there which can help all the people and we can also pool all our requirements and all the small resources and we can become a formidable this one and even Nandan Nilekani in his committee report on deepening of the digital transactions he has indicated that cooperative banks should go for mobile banking and also they should all come together basically for maybe they can adopt IFTAs or any other organization through maybe your cooperative union or through NABARD whatever way you want to have some kind of a thing it is possible and one more thing is right targeting of the customer and giving the right financial literacy converting the every rupee spent on financial literacy into banking business can we work out strategies this will work actually and then next thing is as our other speakers have indicated we have to go in a large manner for the DBT
and where there the money is there. If we can join the PFMS immediately within 10 days, whether all of us can join PFMS, unless your bank is not there on PFMS, subsidies won't be routed through your bank. So it is an emergency. We have to be on PFMS, and NABARD will support for PFMS onboarding. Once you are on PFMS, then 3.6 lakh crores of subsidies the central government is giving and various state governments are giving. Even if your bank is getting, so let us say, some even 100 crore, 200 crore, and it is low-cost deposit, and it will be withdrawn in bits and pieces. It won't be withdrawn immediately. And that is going to become a biggest profit churner for the banks. Okay, sir. So like this, we can tell so many things. When my turn comes, thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. So Nageswar Raoji told us that actually how NABARD can help the banking system to adopt the technology. Actually, sir, actually, we are not demanding here any subsidy, but actually, we think that NABARD as a national level leading organization, they should support to provide cheaper technology, best technology available in the country. Because you can tell that there are thousands of cooperative banks, they want this type of technology, and then that can be provided, because you can provide a national platform to all the cooperative societies so that they can easily get these facilities. Because now everybody is depending on different vendors or different parties or those who are service providers. So that each service provider is providing different types of services. Kabhi-kabhi ye bolenge bhai ye to lena zaruri hai, nahi to aapki bank system collapse ho jayegi. Ye to software aapko zaruri hai, ye to aapko program zaruri hai. Har ek software apne hisab se batayenge, software engineer aapke hisab se batayenge. So there should be one standard system. Ek standard system ki bhai all cooperative banks should adopt this technology. This is a minimum technology available, and this is a cheaper rate which is provided. You can prepare a panel of 5-6 people. You can constitute one committee at all India level, and the committee will suggest that these are the 5 to 10 best vendors in country. They can provide at cheaper rate because they will get big business, and cooperative banks ko aasani hogi ki ye sabhi sasta aur best technology hamare liye uplabdh hoga. Aur through koi bhi agency, chahe NABARD ho, chahe RBI ho, ya hamari district ya state cooperative bank ho, ya government ho, unke through aane se hame ek cheaper rate mein best technology uplabdh ho sakti hai. NABARD can play a leading role in this. And sir, actually agreed for that. So sir, please, one minute something. I will take. Actually, all of you know that NABARD has pooled 201 cooperative banks together, and we have brought them together onto the CBS in one go. And now today, with that, because of that, we are the cost of CBS implementation has come down drastically in the rural cooperative banks, and all 393 rural cooperative banks which are licensed are on CBS as on today. And this is a great achievement in the country, which there is a need to replicate it in the urban cooperative banks also. Thank you, sir. Thank you very much. So we are having a different expert panel on panel. So from regulatory side again, we are having one very eminent person, Sri Prakash Kapoor ji. He is retired AGM from Reserve Bank of India. Actually, he will throw lights on actually how this technology parts can be included in cooperative sectors, and how the Reserve Bank of India and legal system can help and support to introduce these systems in cooperative banking system, sir. Hello. Thank you, Dr. Junare. Good afternoon to all. Thanks to Economic Times and Gujarat Sahakar Sangh Union. Sabse pehle, ke RBI is concerned about urban cooperative banks. RBI shows always care for urban cooperative banks, because urban cooperative banks is like from Kashmir to Kanyakumari. Jaise Kashmir se Kanyakumari hota hai, aise choti si choti bank se badi bank. Example do, to jaise Prantij mein ek choti bank hai, Salal Sarvoday Sahakari Bank, to Salal se Saraswat tak.
आरबीआई के सर्कुलर एक ही रहते हैं, आरबीआई के आईटी डेवलपमेंट, आईटी के लिए, साइबर सिक्योरिटी के लिए सर्कुलर जो इशू होते हैं सेम सर्कुलर एसबीआई के लिए होते हैं। वही छोटी से छोटी यूनिट बैंक, यूनिट बैंक जिसका डिपॉजिट सिर्फ 5 करोड़ है, एडवांसेस 3 करोड़ है, 8 करोड़ के वर्किंग फंड्स में काम कर रहे हैं और रूरल एरिया में काम कर रहे हैं, वो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है। अभी राव साहब ने जैसे बताया कि भाई हम इतनी फैसिलिटीज देते हैं टैक्स को, डिस्ट्रिक्ट बैंक्स को इतना फाइनेंशियल हेल्प करते हैं, ऐसा ही एक्चुअली अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स को भी हेल्प मिलनी चाहिए। स्टेट गवर्नमेंट इनको हेल्प करती हैं और आरबीआई भी फंड्स नाबार्ड को देते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट से भी नाबार्ड को फंड्स मिलते हैं, वो फंड्स सीधे टैक्स और डिस्ट्रिक्ट लेवल के बैंक्स को जाते हैं उनके फाइनेंशियल स्ट्रेंथ के लिए। पर अर्बन कोऑपरेटिव के बैंक के फाइनेंशियल स्ट्रेंथ के लिए कोई भी सोर्स नहीं है। एक्चुअली गुजरात फेडरेशन और फेडरेशंस जो अदर स्टेट्स की हैं, नैफकब वगैरह, इन लोगों को आरबीआई को अप्रोच करना चाहिए, क्योंकि अभी रिसेंटली जो एक डेफ फंड बना है जिस फंड में अभी 30,000 करोड़ से हैं, वो डेफ फंड जो है वो फाइनेंशियल लिटरेसी के लिए है। अभी फाइनेंशियल लिटरेसी जैसे राव साहब ने बताया, ऐसे फाइनेंशियल लिटरेसी के लिए आरबीआई भी आगे आती हैं। और इवन आपने टीवी में भी एडवर्टाइजमेंट देखा होगा, आजकल के क्रिकेटर्स के राहुल और यादव, उन्होंने आरबीआई ज्वाइन की है और आरबीआई ने एडवर्टाइजमेंट इशू की हुई है, टीवी में एडवर्टाइजमेंट आती है कि आप अपना कैसे अकाउंट सेफ रखें, यू डोंट शेयर पिन, यू डोंट शेयर सीवीवी, आपके मोबाइल नंबर ज़्यादा शेयर ना करें, मोबाइल में ज़्यादा कैसे सिक्योरिटी रखें वगैरह। तो अभी आरबीआई को जो हमारा अभी रिसेंटली एक सर्कुलर आया था अक्टूबर में रिगार्डिंग साइबर सिक्योरिटी, अक्टूबर में सर्कुलर साइबर सिक्योरिटी इम्प्लीमेंटेशन के लिए आया। सबसे पहले उन्होंने कहा कि पॉलिसी बनाइए, पॉलिसी 31 दिसंबर तक की बनानी थी, उसके बाद 31 मार्च को आरबीआई को बताना था कि हमने इम्प्लीमेंट किए हैं। अभी आरबीआई का जो अभी इंस्पेक्शन आने वाला है 2019 का, काफ़ी बैंकों के यहाँ शुरू हो गया है, काफ़ी बैंकों के यहाँ समाप्त भी हो गया है। तो इसमें ये साइबर सिक्योरिटी के पॉलिसी के इम्प्लीमेंटेशन के बारे में भी वो अपना एक पैरा बनाने वाले हैं। सभी कोऑपरेटिव बैंक्स को साइबर सिक्योरिटी का इतना ही चिंता है जितना आरबीआई को है। अभी आरबीआई का तो एक ही है टारगेट, द अफेयर्स ऑफ द बैंक शुड नॉट बी कंडक्टेड इन अ मैनर डेट्रीमेंटल टू द इंटरेस्ट ऑफ द डिपॉजिटर। आपके अर्बन कोऑपरेटिव बैंक में कोई भी ऐसा काम नहीं होना चाहिए जो सीधे सीधे डिपॉजिटर को इफेक्ट करता हो। तो उस मामले में आरबीआई बहुत स्ट्रिक्ट एक्शंस लेती हैं। अभी कुछ टाइम से आरबीआई एकदम शांत है, किस ढंग से कि आरबीआई अभी कोई भी डेवलपमेंट के जो इश्यूज हैं वो पेंडिंग रखे हुए हैं। कई बैंकों ने शेड्यूल स्टेटस मांगा है, वो भी पेंडिंग है। कई बैंकों ने ब्रांच लाइसेंसिंग मांगा है, 2 साल से पेंडिंग पड़े हुए हैं। और दूसरे जो भी डेवलपमेंटल फंक्शंस छोटी छोटी बैंकों ने मोबाइल बैंकिंग के लिए मांगा है, उनके भी एप्लीकेशंस पड़े हुए हैं। आरबीआई इतना स्ट्रिक्ट है कि थोड़ा भी वायलेशन कोई भी जात का है तो मोबाइल बैंकिंग के लाइसेंसेस इशू नहीं कर रही हैं। इसमें इस मामले में अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स को इनजस्टिस तो होता ही है, पर उसके साथ उसको लॉस ऑफ बिजनेस भी होता है। तो आरबीआई को ऐसे थोड़ा इस मामले में लिबरल होना चाहिए, या आरबीआई को एक जॉइंट में एक रिप्रेजेंटेशन जाना चाहिए। अभी जैसे मैंने बताया, छोटी से छोटी बैंक, नानामा नानी बैंक जैसे
એને કેટલી સોફ્ટવેરમાં તકલીફો પડે છે. એ લોકો સોફ્ટવેરના નાનામાં નાના પ્રોબ્લેમમાં એ લોકોને લાખો રૂપિયાનો ખર્ચો થાય છે. એક નાની કોઓપરેટિવ બેંક હતી, એ બેંકે ડિનોમિનેશનના ટાઈમે બહુ ખર્ચો કરેલો, પછી હમણાં મોદી સરકારે અને ફાઇન આરબીઆઈએ 200 રૂપિયાની ડિનોમિનેશન નોટ શરૂ કરી, તો 200 રૂપિયાની ડિનોમિનેશનની નોટ માટે એને સીબીએસમાં એન્ટ્રી માટે સોફ્ટવેર વેન્ડરે ખૂબ પૈસા ખંખેરી લીધા. જેવી રીતે ડૉક્ટર જુનેરા સાહેબે કીધું, તો એ ઇન્ડિવિજ્યુઅલ બેંકને બહુ જ તકલીફ પડે છે. સીબીએસમાં સીબીએસ મોડ્યુલ તો બધા સીબીએસ સોફ્ટવેર તો બધું લીધેલું છે, બધાય લીધેલું છે, પણ નાના નાના મોડ્યુલ માટે બી બહુ ખર્ચા કરવા પડે છે. ઇવન ડેવલપમેન્ટલ ફંક્શન્સ છે, પ્રાઇમ મિનિસ્ટર એક્સિડેન્ટલ વીમા યોજના અને લાઈફ ઇન્સ્યોરન્સનો જે હતો જીવન જ્યોત, એ બધામાં મોડ્યુલમાં બી નાની નાની બેંક, યુનિટ બેંક, 2-4 બ્રાન્ચોવાળી નાની બેંક જે છે, ટાયર 1 બેંકો, એ લોકોને તો બહુ જ પૈસાનો ખર્ચો મારવો પડે છે અને એ પોતાના પ્રોફિટમાંથી જ એ લોકોને ભોગવવાનું આવે છે, માટે એની ફાઇનાન્શિયલ સ્ટ્રેન્થ વીકનેસમાં આવી જાય છે. અને આ લોકો પોતાના ડેટા માટે બી ચિંતિત હોય છે, એ લોકો ડેટા ક્યાં મૂકે. ઘણી બધી નાની કોઓપરેટિવ બેંકના ડેટાસ તો ડેટા વેન્ડર પાસે હોય છે અને એ ડેટાસની સેફ્ટી માટે એ લોકોને બી ખાસો એવો ખર્ચો કરવાનો આવે છે. તો આ હિસાબે અત્યારે આપણા ગુજરાતના જ મામા, જેને આપણે જ્યોતિંદર મામા કહીએ છીએ, એ જ્યોતિંદર મામા થ્રુ ગુજરાત ફેડરેશન આરબીઆઈએ ડૉક્ટર આપણા ગાંધી સાહેબ ડેપ્યુટી ગવર્નર જે છે એ લોકોએ અત્યારે છેલ્લે છેલ્લે ઇન પ્રિન્સિપલ એ માન્ય રાખ્યું છે અમ્બ્રેલા ઓર્ગેનાઇઝેશન માટે. તો અમ્બ્રેલા ઓર્ગેનાઇઝેશન એક નવો કન્સેપ્ટ આવશે. એ અમ્બ્રેલા ઓર્ગેનાઇઝેશન અહીંયા આપણે ગુજરાત ફેડરેશનમાં જેવી રીતે સીબીઆરડી છે, આરબીઆઈનો હૈદરાબાદમાં આઈડીઆરબીટી છે, તો એ લોકોએ આગળ આવવું જોઈએ. અને જે સોફ્ટવેર છે અને કોમન સોફ્ટવેર, જેવી રીતે આપણે રજિસ્ટ્રાર સાહેબ ઓડિટ માટે એક પેનલ બનાવે છે, આરબીઆઈ એપ્રુવ પેનલ હોય છે, આરસીએસ એપ્રુવ પેનલ હોય છે, એવી રીતે સોફ્ટવેર માટે બી એક પેનલ હોવી જરૂરી છે. એ સોફ્ટવેર પેનલ 8-10 જણાનું હોય, સ્ટેટ વાઇઝ હોય કે ઇન્ડિયા એઝ અ ઇન્ડિયા હોલ હોય, પછી એ સોફ્ટવેર વેન્ડર એપ્રુવ હોવા જોઈએ. અને એમાં પછી બે વસ્તુ થાય, એક તો એમાં કોસ્ટિંગનો ફેર પડે અને બીજું કે કોઓપરેટિવ બેંકને બહુ એમાં જોવાનું ના આવે, કેમ કે દેટ વિલ બી એપ્રુવડ એન્ડ ટેસ્ટેડ એન્ડ લાઇસન્સ બાય ઓથોરિટીઝ. સો મારું એવું કહેવું છે કે અર્બન કોઓપરેટિવ બેંકના સર્વાઈવલ માટે એ લોકોને એક તો ફાઇનાન્શિયલ હેલ્થની ફાઇનાન્શિયલ હેલ્પની જરૂરી છે. એ ફાઇનાન્શિયલ હેલ્પ આરબીઆઈ ડાયરેક્ટ ના આપી શકે, પણ ડેફ ફંડ થ્રુ આપી શકે અને સીબીએસ સોફ્ટવેરને અને બીજા બધા મોડ્યુલ માટે થ્રુ લિસ્ટ એ લોકોને હેલ્પ મળી શકે છે. થેન્ક યુ વેરી મચ. થેન્ક યુ સર. થેન્ક યુ સરને હમરે સાથે કપૂર સરને ડિટેલ ચર્ચા કી હૈ કે અર્બન કોઓપરેટિવ બેંક્સ કે લિયે ઓર કોઓપરેટિવ બેંક્સ કે લિયે રિઝર્વ બેંક કી ક્યા પોલિસી હૈ, કિસ તરહ સે કન્ઝોર્ટિયમ બના કે કામ કિયા જા સકતા હૈ, ઓર લીગલ સિસ્ટમ સે આરબીઆઈ કી સિસ્ટમ હમે કિસ તરહ સે મદદ કર સકતી હૈ. ઉન્હોને યે ભી કહા સાયબર સિક્યુરિટી થ્રેટ્સ બહુત સારી બઢતી હૈ. સાયબર સિક્યુરિટી થ્રેટ્સ અભી સભી બેંકો કે લિયે હૈ, લેકિન વો ઉસી બેંકો કે લિયે હમ લોગ इंस्टॉलेशन के लिए तो प्रयत्न करते हैं. इंस्टॉलेशन हमारे पास में सभी साइबर सिक्योरिटी सिस्टम हम लोग इंट्रोड्यूस करते हैं, आईटी इंट्रोड्यूस करते हैं, परंतु इंटरनल कंट्रोल सिस्टम बहुत वीक होती है. रिस्क हम आइडेंटिफाई नहीं करते हैं, जैसा अभी चर्चा करते हैं नायक साहब के यहाँ पर जैसा होता है मॉक ड्रिल करते हैं ना, एक मॉक ड्रिल होता है, जैसा कोई फायर एक्सटिंग्विशर लगाते हैं तो हम साल में 2 बार उसके टेस्ट करते हैं कि भाई आग लगने के बाद क्या होगा. हमें वो चलाना ही नहीं आता है क्योंकि बड़ी है मशीन, हमारे बैंक में भी होती है. हमारे गन मैन खड़े होते हैं बंदूक लेके, उनको 5 साल से 2 साल से कभी एक्सपीरियंस नहीं रहा गोली चलाने का, वो इन टाइम पे चलती ही नहीं. तो सिमिलरली यहाँ पर हमारे यहाँ पर भी बहुत सारी रिस्क आती है, कभी हम उसकी वल्नरेबिलिटी की टेस्टिंग करना जरूरी है, हमारे रिस्क की टेस्टिंग करना जरूरी है. जैसा कि आप हैकाथॉन होता है ना कि भाई कंप्यूटर हैक करो, तो क्यों नहीं आप हमारे बैंक भी सिस्टम की भाई हमारी सिस्टम हैक करके एक चैलेंजिंग इवेंट रखो उसके लिए कि भाई आप एथिकल हैकिंग के थ्रू आप बताओ कि हमारी सिस्टम में कितनी फुल प्रूफ है, कितनी सिक्योरिटी है, ये एक टेस्टिंग की जा सकती है.
और ताकि हमारी बैंकिंग सिस्टम को हम ज़्यादा फुल प्रूफ बना सके, ये उद्देश्य से किया जाना चाहिए। वैसे कोऑपरेटिव बैंक्स बहुत स्ट्रांग सिस्टम है, दिस सिस्टम इज नॉट एक्चुअली डिपेंडिंग ऑन एनीबॉडी कि भाई पैसा हमें मिले और तो ही हम चल सकते हैं। परंतु एक ये भी फैक्ट है कि जैसा हम हॉकी या कबड्डी जैसी हमारी पोजीशन है, क्रिकेट को ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिलता है, सबको उसको स्पॉन्सर मिलेंगे, सभी प्रोग्राम्स उनके होंगे, बट कोऑपरेटिव बैंक्स का रोल इतना इंपॉर्टेंट होते हुए भी उनको एक बोलते ना एक सेकेंडरी ट्रीटमेंट मिलती है। अब देखा है नोटबंदी के समय पर भी, अभी हर एक जगह इंश्योरेंस में देखिए, हर एक जगह हमें वो डिस्कस करना नहीं, बट वी आर गेटिंग सेकेंडरी ट्रीटमेंट, दैट इज फैक्ट। जबकि हमारा रोल, हमारी एक्टिविटीज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हम गरीबों के लिए जो नहीं करते हैं लोग उनके लिए हम मदद करते हैं। हमारे जो विचार सरणी है गांधी जी या अब्दुल कलाम जैसी कि हम लोग सिंपल लोग हैं, अपन काम अच्छे लोगों के लिए करते हैं, गरीबों के लिए करते हैं। ऑन द अदर हैंड आप कॉर्पोरेट सेक्टर्स में, कॉर्पोरेट बैंकिंग में जाएंगे, प्राइवेट बैंक्स और या तो कमर्शियल बैंक्स में, उनका मेजर पोर्टफोलियो 90% पोर्टफोलियो उनका बड़े लोगों के लिए होता है, 10% गरीब लोगों के लिए होता है। प्राइवेट सेक्टर भी कैसे अचीव होता है हम जानते हैं, हमारी कोऑपरेटिव बैंकों का प्राइवेट सेक्टर 80% 90% होता है, डीसीसीबी का तो, क्रेडिट सोसाइटी का और अर्बन बैंक का भी 60-70% होता है। इसका मतलब हम लोग कोऑपरेटिव लोग, कोऑपरेटिव सेक्टर्स के लोग गरीबों के लिए ज़्यादा काम करते हैं। हमारा कस्टमर अलग होता है, उनको वही टेक्नोलॉजी की जरूरत नहीं कि जो एक्सिस बैंक के पास में है या यस बैंक के पास में है, हमारी टेक्नोलॉजी हमारे कस्टमर के अनुसार होना चाहिए, परंतु वो कहाँ से उपलब्ध करे वो भी उनको पता नहीं है। जैसा नायक साहब ने कहा कि इट डिपेंड्स ऑन द बोर्ड, हमारे चेयरमैन साहब, हमारे बोर्ड कितने इंटरेस्टेड है, कितने समय डिवोट कर पाते हैं, इसके ऊपर सब हमारी कोऑपरेटिव बैंक की डेवलपमेंट डिपेंड होती है। अगर उनकी इच्छा है, वो करना चाहे, तो फिर वो आगे बढ़ सकते हैं, उनके लिए रास्ते खुले हैं। सेकेंडली फिर हमारी स्टेट कोऑपरेटिव बैंक या नाबार्ड, वो हमें मदद कर सकते हैं। जैसा पैनल बनाकर अभी कपूर सर ने कहा कि वी कैन मेक ए पैनल ऑफ सम गुड वेंडर्स जो हमें ये सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं सर्विस प्रोवाइडर्स की, तो ही हम लोग उस पैनल में से सिलेक्ट करें। एटलीस्ट दैट पैनल कैन बी डिसाइडेड सर, आई विल रिक्वेस्ट आरबीआई, नाबार्ड एंड स्टेट कोऑपरेटिव बैंक सो दैट दे कैन प्रिपेयर द पैनल, एंड वो पैनल के थ्रू हमें चीपर सर्विसेज मिले, मैं हमेशा उसको इनकॉर्पोरेट कर रहा हूँ। और मोस्ट इंपॉर्टेंट, इंटरनल कंट्रोल सिस्टम इट शुड बी वेरी वेरी स्ट्रांग। हमारे यहाँ पर बैंक्स में रिस्क असेसमेंट कम होता है और इंटरनल कंट्रोल नहीं होने की वजह से रिस्क ज़्यादा होती है। अभी हमें ज़्यादा अटैक नहीं हो रहे कोऑपरेटिव बैंकों के ऊपर, बट अगर समझो हमारी सिस्टम वीक है, किसी को पता चले तो इजीली एनीबडी कैन हैक आवर सिस्टम एंड उस साइबर सिक्योरिटी का ब्रीच करके हमारा फंड्स आसानी से ले जा सकते हैं। हमारे बीच में जिसको हम कोऑपरेटिव सेक्टर्स में कहते हैं कि ब्रह्मा विष्णु या महेश का हम नाम देते हैं, जैसे डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार या स्टेट रजिस्ट्रार, तो हमारे यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार पाटन से उपस्थित हैं। मैं श्री सुनील चौधरी साहब से बात करूंगा कि एक्चुअली वो थोड़ा सा हमें मार्गदर्शन करें कि सहकारी क्षेत्र में एक्चुअली रूरल बैंकिंग एंड एपीएमसी के थ्रू हम किस तरह से टेक्नोलॉजी का उपयोग कर सकते हैं और कोऑपरेटिव बैंकों को स्ट्रेंथन कर सकते हैं। श्री चौधरी जी प्लीज़। जी थैंक यू सर। गुजरात राज्य सहकारी संघ द्वारा आयोजित अर्बन कोऑपरेटिव बैंकों माटेना समिटमां माननीय श्री घनश्यामभाई अमित साहेब तथा बोर्ड ऑफ डिरेक्टर श्री गुजरात राज्य सहकारी संघ, ऑनरेबल पैनलिस्ट एंड डियर फ्रेंड्स, टाइम बहुत कम है क्योंकि हमारे सामने ही वॉच है, कितना टाइम हमारे पास बचा है वो हमारे पैनल में हमें दिख रहा है। तो मैं जो भी बात करूंगा वो जलसे और इम्पोर्टेंस बात, क्योंकि हम सबका टाइम इम्पोर्टेंस है। यहाँ पे जब कोऑपरेटिव बैंक्स की बात हो रही है तो हम बहुत निकट से, जैसे सर ने बताया कि ब्रह्मा विष्णु महेश का काम हमें करना है कोऑपरेटिव बैंक के लिए, क्योंकि हम रजिस्टर भी हम ही करते हैं और उसका एंड भी हमें ही करना है, डी रजिस्ट्रेशन भी, तो और उसके बीच में उसका पालन जो भी सब्सिडीज है, गवर्नमेंट की स्कीम्स है, ऑडिट है, वो भी हमारे थ्रू ही हमें मैनेज करना है। तो हम इतने जुड़े हुए हैं बैंक से कि हमें पता है कि बैंक किस तरह से काम कर रही है। यहाँ पे जो बात हो रही है कि कोऑपरेटिव बैंक्स के टेक्नोलॉजी इनोवेशंस, तो पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि मोस्टली द कोऑपरेटिव बैंक्स, पहले तो कोर बैंकिंग ही नहीं थी, कोर बैंकिंग करते करते काफ़ी समय हो गया, और बाद में जब कोर बैंकिंग अभी हो गई है तो अभी चैलेंज है कि जो बाहर से बैंक्स आ रही है, जो बैंक्स दूसरी बैंक जो फैसिलिटी प्रोवाइड कर रही है, जो कंपनियां फैसिलिटी प्रोवाइड कर रही है, सपोज कि पेटीएम है, मोबाइल पे है, काफ़ी सारी, तो वो फैसिलिटीज हम प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं कोऑपरेटिव बैंक्स के हिसाब से, और जिससे क्या हो रहा है
कि हमारा बिजनेस डिक्रीज हो रहा है. अगर हम हमारा रिपोर्ट निकाले, वी हैव डिक्रीज द अवर बिजनेस ऑफ द कोऑपरेटिव बैंक एंड ड्यू टू दैट लैक ऑफ द इंटरेक्शन विद द यूथ. हम यूथ से जुड़े नहीं हैं. इंडिया द वन ऑफ द कंट्री हैज द हाईएस्ट यूथ इन द वर्ल्ड. हमारे पास सबसे ज्यादा यूथ है पूरी दुनिया में. और अगर हम ये यूथ के साथ नहीं जुड़ेंगे, अगर हमारी कोऑपरेटिव बैंक नहीं जुड़ेगी, टेक्नोलॉजी और वो भी इनोवेटिव टेक्नोलॉजी चाहिए. हर एक के पास अब स्मार्टफोन है. हर एक यूथ के पास स्मार्टफोन है. कोई भी आपके बैंक में आकर लाइन में खड़े रहना नहीं चाहता. कोई भी अपना टाइम बिगाड़ना नहीं चाहता. वो सोशल मीडिया पे बिजी है. तो क्या हम ऐसी टेक्नोलॉजी इंट्रैक्ट करेंगे कि हम यूथ को हमारे बैंक के साथ अट्रैक्ट करेंगे? हम ऐसी फैसिलिटी प्रोवाइड करेंगे कि वो हमारे साथ जुड़ेंगे? अगर हम ये नहीं कर पाएंगे तो हमारा पूरा बिजनेस जो है वो अदर बैंक के पास चला जाएगा. कोऑपरेटिव में रूरल में मिल्क सोसाइटीज, गुजरात जो मिल्क सोसाइटी का मॉडल है, अमूल पैटर्न पूरे दुनिया में मॉडल है. और ये मॉडल में मिल्क सोसाइटीज के जो बिजनेस है, आप हर 10 डेज, हर एक 10 दिन में हम कस्टमर्स को पेमेंट कर रहे हैं. पर हमने क्या कैशलेस में ट्राई किया था? जब नोटबंदी आई थी तब मैक्सिमम ट्राई किया. पर क्या कोऑपरेटिव बैंक्स जो यूसीबीज है, क्या अपने कस्टमर्स को कैशलेस में ले गई? क्या उनको वो फैसिलिटीज प्रोवाइड की कि उनको कैशलेस ट्रांजेक्शन मैक्सिमम मिल सके? मिल सोसाइटीज को अगर हम हमारे साथ जुड़ेंगे तो लाखों मेंबर्स है गुजरात में मिल्क सोसाइटी के, वो हमारे कस्टमर्स बाय डिफॉल्ट हमको मिल सकते हैं, जो हमको बाहर से नहीं मिलेंगे. हमारे मैक्सिमम कस्टमर्स अगर मिलेंगे और तो वो एपीएमसीज है जो कोऑपरेटिव से जुड़ी हुई है. हर एक तालुका सेंटर में गुजरात में द मैक्सिमम एपीएमसीज टेकिंग द टर्न ओवर पर डे मोर देन द 50 लैक्स, मोर देन. और ये सब जो ट्रेडिंग हो रहा है वो डायरेक्टली कैश ट्रेडिंग हो रहा है. तो क्या हम उनको इसमें कैशलेस पे ले जाएंगे? हमें ऐसी टेक्नोलॉजी डिजाइन करनी है, हमें ऐसे आइडियाज लाने हैं कि ट्रेडर्स जो है वो हमारी टेक्नोलॉजी यूज करे, क्योंकि उसको हर रोज फार्मर को उसके जो भी गुड्स है उस पर पेमेंट करना है, हर रोज पेमेंट करना है. इंडियन गवर्नमेंट ने ई नाम, ई नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट लॉन्च किया हुआ है 2016 से, पर उतना अभी सक्सेसफुल पे हम नहीं उसको ले जा पा रहे हैं, क्योंकि लोग टेक्नोलॉजी के साथ अभी जुड़ना नहीं चाहते. तो हमें यूसीबी को अवेयरनेस लानी होगी, सेमिनार्स करने होंगे और उनको साथ जुड़ना होगा, राइट? तो हम मैक्सिमम, मैं यही याद चाहता हूं कि आप टेक्नोलॉजी अवेयर करो. काफी सारी मार्केट में टेक्नोलॉजी अवेलेबल है और वो भी यूजर फ्रेंडली बनाओ. हमारे कस्टमर्स और हमारा बिजनेस आप बढ़ेगा. मुझे यह मौका दिया है, थैंक यू. लास्ट में कहूंगा, भगवान का दिया कोई अल्प नहीं होता. जो बीच में टूट जाए वो संकल्प नहीं होता. हार को जीत से दूर रखना, क्योंकि जीत का कोई विकल्प नहीं होता. थैंक यू. थैंक यू चौधरी साहब. हमारे बीच में आज जामनगर महिला सहकारी बैंक की MD श्रीयुत शेतलबेन सेठ मैडम उपस्थित हैं. मैं उनसे एक मेजर क्वेश्चन ये पूछना चाहूँगा कि आपकी महिला सहकारी बैंक है, महिला सहकारी बैंक और अन्य महिला क्रेडिट सोसाइटीज़ में टेक्नोलॉजी का जो उपयोग हो रहा है, वो उपयोग में कौन कौन से प्रकार के चैलेंजेस आपको आ रहे हैं, और एक्चुअली व्हाट सजेशन यू वांट टू गिव टू इम्प्रूव द टेक्नोलॉजिकल सर्विसेज इन small credit societies as well as women cooperative banks? Most of us have summed up everything that is to be summed up in innovations. Challenges remains the same, whether it's a Mahila cooperative bank or an urban cooperative bank, where the women are the customers or the men are the customers. In fact, women would be more careful with their transactions. If I say a man has to pay his mobile bill through mobile, he might do it instantly, but a woman would check it thrice. So I wouldn't say that, you know, a woman cooperative bank would have more challenges. In fact,
if I teach a woman customer today to transact through mobile, she'll be very much careful. She will be more careful about her transactions and more aware about her transactions. But as far as we are talking about innovations in cooperative sector for technology, I would say that we are talking about an umbrella organization. Let us form an umbrella which would bear the cost together. Sharing of the cost would happen. I've worked with corporate, so I know that there would be probably 100 branches in Gujarat. They would have a central processing department. Correct. So let cooperative sector get together. Let cooperative banks work as a single unit and have a central processing department that would save the costing on the technology, save the costing on the board transaction. When we say, if you say today, a customer can get loan in seconds through mobile. He can open an online FD. He can open an online savings account or a current account. It is a cutting edge. We take a lot of time to give loans. We need to curb our time, we need to curb our per transaction costing, which again would come to profitability, and being a cooperative sector, our profitability would mean sharing our profits with our shareholders. It's a win-win situation. Technology is the only solution, and cooperation and cooperative movement is the only solution to bear the cost. Thank you. Thank you, madam. So now I'll request Sheth. Bhaskar Rao, sir, he is actually AGM from Vasai Vikas Cooperative Bank, and he will talk about the different types of challenges of internal control systems and security part of this IT system installed in cooperative banks. So what are the challenges related to IT and its security as far as internal control is concerned? Good afternoon, everybody. I heard three regulators sitting here. One regulator saying ki we are the only person who are reaching toward the last person in the rural area. Another person said ki we have to work together. See, thing is that the environment totally changed today. It's not earlier what used to be. We are sitting in a rural area. Even in the rural area, the mobiles are penetrated. The people want to do the transaction within a fraction of a second. Within a fraction of a second, it is not possible everywhere. See, earlier it used to be proudly hum log bolte the ki hum log cooperative hai. Hum log technical service dete hai, but aaj scenario change hua hai. Aaj har ek ke haath mein mobile phone hai. He want to execute within a fraction of a second, he want to make a bill payment. क्या हर बैंक दे सकता है? You want to execute a transaction within 30 seconds. क्या every cooperative bank can give? It's not possible for every cooperative bank because the cost is very huge. Not only cost, the scenario of cooperative bank is such a dangerous scenario that what happened in few cooperative bank which is really threatening the existence itself. अभी जो हुआ कॉस्मोस बैंक में हुआ है दूसरे cooperative bank में हुआ that is really a difficult thing. Earlier it used to be पहले क्या होता था कि लोग जो है हैकिंग करते थे बड़ी बैंक में हैकिंग होता था कि भाई बड़ी बैंक है एक बार हैकिंग किया करोड़ों रुपया लिए वैसा है बट अभी लोगों को मालूम पड़ गया है कि कोऑपरेटिव बैंक में ही बहुत पैसा है ये भी फैक्ट है और उनको ये भी मालूम है कि कोऑपरेटिव बैंक समवे दी अदर दे आर नॉट दैट सिक्योर्ड ये भी इनको मालूम है वो बोलेंगे अगर बहुत मेहनत करके मैं बड़ी बैंक में जाऊँ इससे अच्छा छोटी बैंक में जाके 10 जगह पे अटैक करूँ मैं मेरे को इजीली पैसा मिल जाएगा दैट इज द सिनेरियो इट इज इट्स सो डिफिकल्ट एक्चुअली कॉस्मोस के बाद जो हुआ है आई बीन टॉकिंग टू इन द इंडस्ट्री फॉर मेनी टाइम्स अदर फोरम ऑल्सो पीपल आर रियली वरीड अबाउट हाउ टू प्रोटेक्ट आवर ओन सिस्टम बिकॉज एवरी डे वन थिंग और द अदर इट इज कमिंग आफ्टर कॉस्मोस द अनदर बैंक इन कोल्हापुर इट हैपेंड सो मेनी अदर थिंग्स इट हैपेंड रिसेंटली सो इट इज डिफिकल्ट व्हाट माई टेक इज ऑन दिस कि मैं ऑलवेज आई से वन थिंग कि द थिंग विच वी कैन नॉट डू वी कैन गिव इट टू द पर्सन हु इज एक्चुअली एक्सपर्टीज कोऑपरेटिव बैंक का एक और प्रॉब्लम ऐसा होता है कि हमारे पास टेक्निकल नो हाउ नहीं होता है जो लोग बाहर से आते हैं हमारे पास नहीं टिकते ये भी फैक्ट है सारी कोऑपरेटिव बैंक शायद एग्री भी करें इस बात को कि टेक्नोलॉजिकल कितने लोग हमारे पास रहते हैं दे कम फॉर फ्यू डेज दे लर्न एवरीथिंग देन जंप दे गो अवे फ्रॉम द बैंक देन दे गो टू बिग बैंक और दे गो टू प्राइवेट सेक्टर बैंक हमारे पास काफी बैंक में ऐसा होता है कि लोग सीखने को आते हैं दे लर्न हाउ बैंकिंग सिस्टम इज वर्किंग एंड देन दे गो अवे फ्रॉम दिस सिस्टम सो व्हाट आई एम सेइंग कि वी शुड
think in a such a way that services we can outsource to other people. See, to protect a system, you need a firewall, you need a monitoring system, you need connectivity. All these things are required, highly technical. You need a hardware which is required to be manage the entire software. You need people who can actually manage the entire show, which is not possible for everybody to do it, for every bank to do it, because crores of rupees being spent on data center, firewall, security, connectivity, so many things are happening in the scenario. It is presently difficult. I would say that the best thing is that there are many, many companies are available in the industry. Bahut sahi companies hai industry mein. Hum log jo technologically hamari know-how nahi hai, let us share with those people. Hum log apna business karte hai, technical know-how hum dusre ke paas se dete hai. There are some models like pay-per-use. Aapko pura invest karne ki zarurat nahi hai. Unke paas already ready available software hai. अब वो आपको एक ASP मॉडल में आपको दे देंगे और वही मॉडल आप जो है अपने यहाँ पे यूज करके बेस्ट ऑफ द टेक्नोलॉजी आप अपने कस्टमर को दे सकते हैं. एक प्रॉब्लम ऐसा होता है कि हमारे पास यंग जनरेशन बहुत कम आता है. आई डोंट नो एवरीबॉडी विल एग्री टू दिस कि बहुत कम यंग जनरेशन आता है. क्यों? बिकॉज दे वॉन्ट टू डू ट्रांजेक्शन ऑन द गो. That is what they are not able to come. क्योंकि हर चीज हम दे नहीं सकते हैं उसके अंदर. तो इफ यू यूज पे पर यूज वी कैन गिव मोबाइल बैंकिंग, वी कैन गिव UPI, वी कैन गिव एवरी अदर सर्विसेज विच इज अवेलेबल इन द इंडस्ट्री. इट इज अवेलेबल. तो दोज थिंग वी कैन शेयर द नेटवर्क, वी कैन शेयर द रिसोर्सेज. डेटा सेंटर कैन बी शेयर, टेक्निकल नो हाउ कैन बी शेयर, हार्डवेयर कैन बी शेयर, इवन द पेमेंट सिस्टम इट सेल्फ कैन बी शेयर एंड गिवन टू द कस्टमर, सो दैट वी कैन बी एट पार विद द अदर कमर्शियल बैंक एंड अदर इंस्टीट्यूशन. Thank you very much. Thank you very much, sir. Now, at last, not least, and very important persons, actually one of the leading cooperative bank in Gujarat, that Kalupur Commercial Cooperative Bank, which is actually settled bank and having huge business in terms of volume as well as customer. And the AGM from Kalupur Commercial Bank, Pankaj Parikh ji, with his actually here with us. So I request him to throw some lights on technology which they have adopted, which, what challenges they are facing and how this technology can be adopted by other cooperative banks in Gujarat as well as in India. So, Sir Parikh sir. टेक्नोलॉजी तो अभी जो भी अवेलेबल है कोर बैंकिंग सॉल्यूशन से लेके मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग, एवरीथिंग, ATM नेटवर्क और ई कॉमर्स, एवरीथिंग वी हैव अडोप्टेड. बट द मेन चैलेंज इज ओनली अडोप्शन. टेक्नोलॉजी अडोप्शन इज नॉट सफिशियंट. इफ योर कस्टमर इज नॉट अडोप्टिंग योर टेक्नोलॉजी, देन इट इज नॉट वर्थ के वॉट एवर द कॉस्ट यू हैव इन्वेस्टेड दैट इज फुलफिल. सो उसके लिए काफ़ी सारी चैलेंज होती है कि कस्टमर क्यों कॉस्ट एक तो स्पेंड करने की इतनी सारी. तो उसके लिए कस्टमर रिटेंशन, अगर आप कस्टमर रिटेंशन नहीं करेंगे तो ये जितने भी कॉस्ट है वो वर्थ नहीं है. तो एक तो वो है कि कस्टमर रिटेंशन के लिए भी आपको टेक्नोलॉजी में कॉस्ट करनी पड़ेगी. दूसरा, जो न्यू एज कस्टमर है, तो अभी मोस्ट ऑफ द कोऑपरेटिव बैंक में अर्बन है या तो रूरल है, तो मेन कस्टमर बेस जो है वो 40 प्लस ज़्यादा होगा. 40 लेस देन 40 एज वाले कस्टमर बहुत कम होंगे. तो जब तक आप टेक्नोलॉजी नहीं दोगे तब तक वो लोग ऐसे कस्टमर आपका कस्टमर नहीं बनेगा स्मॉल एज ग्रुप वाले. तो आपने जो भी टेक्नोलॉजी एडोप्ट की है वो फिर वो वेस्ट जाएगा. तो इस हिसाब से आपको कस्टमर अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए प्रोग्राम्स करने पड़ेंगे. आप मोबाइल बैंकिंग लॉन्च करते हो लेकिन मोबाइल बैंकिंग अगर कस्टमर यूज़ नहीं करेंगे तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है. तो कॉन्स्टेंटली कस्टमर अवेयरनेस प्रोग्राम ब्रांच लेवल पे क्रिएट करना पड़ेगा. ब्रांच आपके स्टाफ को भी उसके लिए मोटिवेट करना पड़ेगा कि वो भी कस्टमर को डायरेक्टली अप्रोच करके इसके लिए इंस्पायर करें. दूसरा है कि कॉस्ट जो भी हम करते हैं, सपोज ATM में कॉस्टिंग किया, तो कैसे ये कॉस्टिंग प्रॉफिट में भी कन्वर्ट हो, या तो वो कॉस्ट में से आपको कुछ इनकम हो. तो ATM भी अब धीरे धीरे प्रॉफिट सेंटर बन रहा है. हमने 60 ATM इंस्टॉल किए हैं सभी सिटी में. तो अभी आज पहले 10 साल पहले वो कॉस्ट था, लेकिन वो कॉस्ट हमने किया था कि कस्टमर रिटेंशन के लिए. लेकिन आज हमारे लिए वो प्रॉफिट मेकिंग है क्योंकि उसमें से एक्वायर कस्टमर ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं दूसरी बैंकों के कस्टमर, तो उसमें से हमको इनकम होती है. तो इस हिसाब से
एटीएम है वो अभी प्रॉफिट मेकिंग हो गया है, उसी तरह से दूसरी सिस्टम्स भी है, आप जितने भी डेबिट कार्ड ज़्यादा आ दोगे तो उसमें से वो लोग पॉज यूज़ करेंगे या तो ई कॉमर्स में यूज़ करेंगे तो उसमें से भी आपको रेवेन्यू जनरेट होती है। तो ये भी एक तरीका है कि आप सिर्फ आईटी में कॉस्ट नहीं है, वो कॉस्ट में से भी आप कुछ इनकम जनरेट कर सकते हो। वैसे ही अभी एनपीसीआई ने जो भारत बिल पेमेंट सर्विस इंट्रोड्यूस किया है तो उसमें भी सभी यूटिलिटी बिल्स पेमेंट होता है, तो कस्टमर अर्बन हो या तो रूरल हो उसको ये सब सर्विसेज की ज़रूरत है तो उसमें से भी आप अपना रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो। तो ये कुछ चीज़ें हैं कि जिसमें से आप टेक्नोलॉजी भी अडोप्ट कर सकते हो, कस्टमर को अवेयर करके आप अपना रेवेन्यू मॉडल भी उसको बना सकते हो। So now we'll conclude this session here. If anybody want to ask any questions, actually we'll have maximum 5 minutes, one or two questions if somebody want to ask. So you are free to ask the questions. Otherwise we'll have another session, please. Yes, anybody any questions? Koi ne koi question che? Yes, sir. I hope this sab koi na par. કોઓપરેટિવ સેક્ટરને ખરેખર આગળ લાવવાનું છે કે શું કરવાનું છે, પહેલાં તો એ જ ખ્યાલ નથી આવતો. હવે ખરેખર કોઓપરેટિવ સેક્ટરને આગળ લાવવા માટે કોઈ એક એજન્સી કે કોઈ એક સંસ્થાથી કામ નહીં ચાલે. રિઝર્વ બેંક છે, ગવર્મેન્ટ છે કે દરેક નાબાર્ડ છે, દરેક એક સાથે આગળ આવવું પડશે. સર્વપ્રથમ એવી વાત થઈ કે કોઓપરેટિવ સેક્ટર કોમ્પ્યુટરાઇઝ કરીએ. કોમ્પ્યુટરાઇઝ થતાં ટીડીએસ કમ્પલસરી થયું એટલે એની પાછળ સોફ્ટવેરનો ખર્ચો ચાલુ થયો, સોફ્ટવેર બધાએ પરચેસ કર્યો, પછી નવો નિયમ આવ્યો કે હવે ડેટા સેન્ટર છે એ આઉટ ઓફ સ્ટેટ રાખવું એટલે પાછો એનો ખર્ચો ચાલુ થયો, પછી સીબીલ જેવી 4 કે 5 સંસ્થા જોડી. તો રિઝર્વ બેંકના સાહેબોએ બેઠા છે તો મારે એટલું કહેવું છે કે સિબિલ જેવું 5 સંસ્થાનું શું કામ જોડવાનું, રીઝન શું? કોઈ પણ એક રાખો, દરેકના ચાર્જ પાછા અલગ અલગ એટલે પાછા એ અમારે ચાર્જ કરવાનો. પછી સીઆરઆર અત્યારે જે અમે કમ્પલસરી રિઝર્વ બેંક એમ કહે છે કે સીઆરઆર રાખો, એ એગ્રી છે, સીઆરઆર રાખવા માટે એગ્રી છીએ. તો રિઝર્વ બેંકે એમાં અમને એવો સપોર્ટ કરે કે ભલે કમ્પલસરી આરબીઆઈમાં જ એક એકાઉન્ટ હોય અને અમારી સીઆરઆર રિક્વાયરમેન્ટ હોય છે 15 ડેઝ એમાં પડી રહે, એની ઉપર અમને ભલે મિનિમમ 1% વ્યાજ આપે. એ બધું પતી જાય પછી પાછળ જો પ્રોફિટ થયો તો ઇન્કમ ટેક્સ વાળા આવે કે હવે તમે પ્રોફિટમાં પાછો ટેક્સ આપો એમ. હવે આ ડિજિટલાઇઝેશન માટે આ ખર્ચો પોસાવો કે આની પાછળ આ અન્ય બીજા ખર્ચા કરો, આ બધી સંસ્થા એક સાથે આવશે તો ડિજિટલ પ્લેટફોર્મ ઉપર કોઓપરેટિવ સેક્ટરને આવું શક્ય બનશે. અધરવાઇઝ શું થાય, નાની નાની બેંકો આવી શકે એવું લાગતું નથી ડિજિટલ પ્લેટફોર્મ ઉપર એમ. આભાર. એટલે તમે જે ટેકનોલોજીની વાત કરી તો એપ્લિકેશન છે એ દર 5-6 વર્ષે ચેન્જ કરવી જ પડે. આમ તો નવી ટેકનોલોજી દર 18 મહિને કંઈક ને કંઈક નવું ઇનોવેશન આવતું હોય છે, બરાબર, પણ એપ્લિકેશન જ્યારે વાત કરીએ ત્યારે એ દર 6-7 વર્ષે ચેન્જ કરવી જ પડે. એટલે બહુ વર્ષો પહેલાં આપણે બ્રાન્ચ બેન્કિંગ કર્યું, બ્રાન્ચ બેન્કિંગ કર્યા પછી બધી બ્રાન્ચોને કનેક્ટ કરી, એક બ્રાન્ચથી બીજી બ્રાન્ચે એનીવેર બેન્કિંગ થાય એના માટેના પ્રયત્નો કર્યા. એટલે તમે જોશો તો દર 5 વર્ષે કંઈક ને કંઈક નવું ઇનોવેશન આવશે, એને તમારે એડોપ્ટ કર્યા વગર છૂટકો નથી, બરાબર. પહેલાં એની બ્રાન્ચ બેન્કિંગથી ચાલતું હતું પણ હવે મોબાઈલ બેન્કિંગ આવી ગયું તો દરેકના હાથમાં મોબાઈલ છે, બરાબર. તો એને જો તમે મોબાઈલ ઉપર ટ્રાન્ઝેક્શન કરવાની સવલત નહીં આપો તો એ કસ્ટમર પછી તમારી પાસે રિટર્ન નહીં થાય. એટલે આ જે ટેકનોલોજીમાં એડોપ્શન નવું કરવું પડશે એટલે એ તો તમારે કોસ્ટિંગ કોન્સ્ટન્ટ કરતા જ રહેવું પડશે. બીજા બધા જે નોન આઈટી ક્વેશ્ચન્સ છે એ કદાચ ફેડરેશન કે ફોરમ. હેલો, इनका मेन कंस्ट्रेंट जो है, जो मल्टीपल रेगुलेशन कोऑपरेटिव बैंक पे है वो उनका मेजर कंस्ट्रेंट है, एम आई राइट? तो ये आरबीआई भी करेगा, स्टेट गवर्नमेंट भी करेगा, ये ब्रह्मा विष्णु महेश भी करेंगे, हम फेडरेशन भी करेंगे, ये तो ये वो ये सबको फेस करेगा या अपना कस्टमर रिटेन करेगा? कस्टमर रिटेन करने में इतना सारा कॉम्पिटिशन है, ये सबको फेस करके इसको चलाना है लिमिटेड रिसोर्स में इतने कॉम्पिटिशन में. तो मेरा एक सजेशन है
हमारे रिटायर्ड आरबीआई के ऑफिसर भी है, नाबार्ड के लोग भी है, हमारे गुप्ता साहब भी, हम सब लोग भी है, इसको स्मूथ ऑपरेशन कैसे करें उसको मिनिमम सिक्योरिटी लेवल तो जरूरी है बट बाकी अदरवाइज उसको एक लेवल प्लेइंग फील्ड अच्छी तरह से मिल सके इस तरह का मैकेनिज्म हमें स्मूथ करना जरूरी है। आज के इस फोरम के माध्यम से हम आरबीआई को भी एक रिकमेंडेशन जरूर भेजें, जो छोटी छोटी हिच हमें आती है और कहीं ना कहीं हमारे सबके मन में एक फीलिंग है कि आरबीआई हमें हमेशा इग्नोर करती है या हमें खत्म करने के लिए बैठी है, ये हमेशा एक फील रहा है, कितना सही कितना झूठ वो आपको पता, लेकिन जो फील रहा है और उनका एटीट्यूड भी मोस्टली ऐसा ही रहा है, तो इसका भी सोल्यूशन निकालना पड़ेगा क्योंकि ये ग्रास रूट पे पहुंचा हुआ मूवमेंट है। आप कोऑपरेटिव मूवमेंट को खत्म करोगे तो चलेगा नहीं। एक बड़े जैसे नेशनल बैंकों का मर्जर कर रहे हैं तो हमारा मृत्यु भी बहुत ज्यादा दूर नहीं है, अगर देखें गवर्नमेंट का जो चल रहा है तो हमारा मृत्यु भी ज्यादा दूर नहीं, इसलिए हमें सर्वाइवल के लिए भी फाइट करना है। गवर्नमेंट के साथ भी हम फाइट करेंगे, आरबीआई के साथ भी फाइट करेंगे, एट द सेम टाइम हमारा कस्टमर बेस हमको रिटेन करना है, ये हमारे लिए बड़ा चैलेंज है, तो टेक्नोलॉजी उसके लिए सबसे अच्छा माध्यम है। तो हमने अभी जो आज बातें इसमें से हम निकल के आ रही है कि इसे कंसोर्टियम बेस्ड टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करे तो छोटे छोटे बैंक भी उसे अफोर्ड करे, पर जो ट्रांजेक्शन बेस्ड हो या एनुअल फीस के बेस पे, हमें राव साहब बाट से हम पैसा नहीं चाहिए हमको आपसे, बट आप सब्सिडाइज टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करिए कि हमें उसके लिए कॉस्ट ज्यादा बेयर ना करना पड़े, हर वो टेक्नोलॉजी अडॉप्ट करके हमारा कस्टमर बेस रिटेन करके हमारा सिस्टम चला सके, इस तरह का हमको करना पड़ेगा अगर आपको मोमेंट बचाना है। और आरबीआई को भी हम प्रेशराइज करेंगे जरूर सभी माध्यमों से, घनश्याम भाई भी है, जितने भी हमारे पास रिसोर्सेज सब तरह के अवेलेबल है कि कैसे कोऑपरेटिव मूवमेंट को सस्टेन करने के लिए एक लेवल प्लेइंग फील्ड अच्छी तरह से बने। आपका सुझाव अच्छा है, हम जरूर इस फोरम का यूज उसके लिए करेंगे। ये आज का जो समिट है तो ये ऐसे कॉन्फ्रेंसेस और समिट होते हैं वहीं पर ही ये प्रश्न की चर्चा होती है, फिर उसका एक्चुअली जो एक्शन लेना चाहिए वो एसोसिएशंस, फेडरेशंस, उन लोगों को और संस्थाओं को, उन आरसीएस वगैरह को रिप्रेजेंट करना चाहिए, रिजर्व बैंक को रिप्रेजेंट करना चाहिए। मैंने अपने स्पीच में यही कहा कि छोटे से छोटी बैंक और बड़े से बड़ी बैंक आरबीआई एक ही समझता है। आरबीआई क्या कहती है कि अगर आप हाईवे पे जा रहे हैं तो हाईवे पे जाइए, आपकी गाड़ी हाईवे से नीचे नहीं जानी चाहिए। आरबीआई आपकी हाईवे की जो गाड़ी नीचे आती है फिर उसको यूं थोड़ा धक्का देके आरबीआई आपकी गाड़ी को हाईवे पे लाती है। ये जो वायोलेशंस का ये अच्छा एग्जाम्पल है, अगर आप वायोलेशन करते हैं तो मतलब समझो आपकी गाड़ी हाईवे से नीचे आ गई है। मैंने अपने स्पीच में ये भी कहा था कि छोटे से छोटी बैंक ने अगर कोई छोटा वायोलेशन किया है तो उसको टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट के लिए मोबाइल बैंकिंग की परमिशन नहीं मिल रही है। तो ये सब जो इश्यूज हैं वो आरबीआई ज़्यादा ही ओवर कॉशस है। जैसे छत होती है, फादर होते हैं, बच्चा कूदता है, झम मारता है छत के नीचे, फादर यूँ कहता है बेटा नीचे हो जा। आरबीआई का यही रोल है, बाकी कोई रोल नहीं है। हाँ, आरबीआई का ये भी है कि जैसे मैंने कहा कि भी लिस्ट होनी चाहिए, लिस्ट ऑफ वेंडर्स, तो वेंडर्स की अगर लिस्ट हुई तो उसमें छोटी बैंकों को डेफिनेटली बहुत फायदा होगा। थैंक यू वेरी मच।